वैद्य जी करनाल द्वारा आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, आपके सवाल होते हैं, हमारे जवाब होते हैं। हर रोज़ नए नए सवाल आते हैं और मिलते जुलते भी होते हैं। कई बार ऐसे लगता है यही सवाल कल हुआ था, आज फिर वो आ रहा है, लेकिन थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। और हर बार हम नई चीज़ नई वो बताते हैं, नवा जवाब बताते हैं। तो आपको आज जो बताने जा रहे हैं यह है खांसी के लिए। मुलट्ठी ले लीजिए आप 40 ग्राम, किक्कर का गोंद उसके बराबर ही 40 ग्राम ले लीजिए, पीपल छोटी जो है 10 ग्राम, सबको बारीक पीस लीजिए। कपड़ छान कर लीजिए, मुझे कपड़े में से छान लीजिए और मिलाकर शीशी में भर लें। 2 से 4 ग्रेन, मतलब है कि थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी सी, ग्राम नहीं ग्रेन, मतलब बिल्कुल थोड़ी सी, चुटकी भर जो है दवा मुख में डाल दें। और इस दवा का चमत्कार देखें कैसा है, बहुत बढ़िया है। आप प्रयोग कर लीजिए व मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को देखते रहिए, शेयर करते रहिए और जहाँ ज़रूरत हो सब्सक्राइब भी कीजिए अगर नए हैं तो आपको, ताकि आपको वीडियो बनते ही पहुंच जाए और आप उसका फ़ायदा उठा सकें और दूसरों को भी फ़ायदा करा सकें शेयर करके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।